हाँ तो दोस्तों, आज हम आपको दिखाएंगे कि कैस्ट्रॉल का जो ऑयल होता है वो किस तरीके का होता है। वेट ब्रेक ऑयल है। अगर आपके ब्रेक आवाज़ करते हैं तो आपको किस तरीके का ऑयल डलवाना चाहिए। सबसे पहले आप ऑयल को देखो, बिल्कुल क्लीन ऑयल है और बिल्कुल पतला ऑयल है। अगर आप कंपनी का ऑयल डलवाते हो, ये कैस्ट्रॉल का है, पुटो के नाम से आता है। आप कोई सी भी कंपनी का अगर ओरिजिनल ऑयल डलवाते हो तो आपके जो ब्रेक है वो कभी भी आवाज़ नहीं करेंगे। आपको कभी भी ऐसी शिकायत नहीं लगेगी कि मेरे जो ब्रेक है वो आवाज़ कर रहे हैं। इसमें ऑयल बिल्कुल पतला होता है और इसमें जितनी चिकनाइट होना चाहिए उतनी चिकनाइट भी देती है। अगर आप कंपनी का ऑयल डलवाते हो तो आपको किसी भी चीज़ की देखने की कोई ज़रूरत नहीं है। बाकी बहुत सारी कंपनियां मार्केट में है, तो कोशिश ये करें कि ब्रांडेड जो कंपनी है उन्हीं का ऑयल आप डलवाएं। कोई भी कंपनी आपको वेट ब्रेक ऑयल लिख के दे तो वो ना डालें, सिर्फ कंपनी का ही ऑयल डालें।